2018 वीवो आईपीएल कौन जीता था? जी हाँ दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं एमएस धोनी यानी सीएसके के बारे में कि सीएसके लोगों की इतनी फेवरेट टीम क्यों है। उसके कुछ पॉइंट्स हम लोग आपके सामने रखेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत खास होगी, इस वीडियो को एकदम एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं सीएसके बहुत लोगों की फेवरेट टीम है और वो हो भी क्यों ना, इसलिए महेंद्र सिंह धोनी के कारण। और उसका सेकंड पॉइंट अगर हम लोग आपको बताएं कि वो इतनी फ़ैन फेवरेट टीम इसलिए है क्योंकि उसने 2 बार लगातार 2 सीज़न इकट्ठे जीते थे और इस कारण वो टीम फ़ैन में छा गई। और एक और भी सबसे बड़ा पॉइंट है, वो भी मैं बताऊंगा, तो वो भी बहुत ख़ास है। हम लोगों के साथ जुड़े रहिए। और सीएसके हो ना हो भाई, मेरी भी एक टाइम पे वो फेवरेट टीम थी। आप बताएं आप लोगों को कितनी फेवरेट टीम है, आपकी कितनी फेवरेट टीम है, आप हमें कमेंट में बताएं। तो दोस्तों हम लोग थर्ड पॉइंट की बात करें तो थर्ड पॉइंट हमारा ये है कि ये हमेशा प्ले ऑफ में पहुंची है। जी हाँ दोस्तों, ये हमेशा प्ले ऑफ में पहुंची है। 2 सीज़न, हालांकि मैं मानता हूँ ये टीम नहीं खेली, लेकिन जितने भी सीज़न खेली है हर सीज़न में टॉप 4 की इसने जगह बनाई है और लगभग फाइनल भी बहुत लड़े हैं। तो क्यों ना हो यार फेवरेट टीम किसी की। तो यार आप बताओ कि आपकी फेवरेट टीम सीएसके है, आप हमें कमेंट में बताओ। या अगर आपकी कोई और फेवरेट टीम है तो आप हमें कमेंट में बताओ। और इसी से रिलेटेड हम लोग और भी वीडियो डाल रहे हैं, तो उनको भी आप हम लोग के चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो दोस्तों बस यही वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक करना, नीचे रेड कलर के बटन को ग्रे कर देना, जिससे आपको मेरे नोटिफिकेशन हमारे चैनल पे आने वाली वीडियो का सबसे पहले। तो दोस्तों हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। यार वीडियो शेयर करके जाना।